अस्सलाम वालेकुम। सब भाई कैसे हैं? ठीक ठाक है, खैरियत से हैं? मैं हूँ जी आपका मोहम्मद शफ़ीक। और मैं इंशाल्लाह यूट्यूब का मैंने अपना अकाउंट स्टार्ट कर लिया है, तो इंशाल्लाह डेली बेसिस पे आपको बहुत सारी मज़ेदार किस्म की वीडियोस देखने को मिलेंगी। तो मेरी आप सब भाइयों से यही रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर किया करें। और इसके अलावा आप सब भाइयों की राय चाहिए मुझे, वो ये चाहिए कि कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा काइंडली कि मैं वीडियोस जो मैं डेली बेसिस पे पोस्ट किया करूँगा, क्या वो पंजाबी लैंग्वेज में पोस्ट किया करूँ या उर्दू की लैंग्वेज में ही पोस्ट किया करूँ। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है सब भाइयों से, प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिएगा दबा के। और इंशाल्लाह बहुत अच्छा कंटेंट लेके आ रहा हूँ मैं आप सब भाइयों के लिए, और बहुत मज़ेदार किस्म की वीडियोस देखने को मिलेंगी। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। सबका